जय श्री राम। जब प्रताप रब भयउ नृप, फिरी दुहाई देश। प्रजापाल अति वेद विधि, कतहु न अगलेश। सियावर रामचंद्र की जय। जब प्रताप भानु राजा हुआ, देश में उसकी दुहाई फिर गई। वह वेद में बताई हुई विधि के अनुसार उत्तम रीति से प्रजा का पालन करने लगा। उसके राज्य में पाप का कहीं लेश भी नहीं रह गया। नृप हितकारक सचिव सयाना, नाम धर्म रुचि शुक्र समाना। सचिव सयान बंधु बलवीरा, आप प्रताप पुंजुरन धीरा। सैन संग चतुरंग अपारा, अमित सुबट सब समर जुझारा। सैन विलोक राउ हरसाना, अरुबाजे गह गहे निशाना। विजय हेतु कट कई बनाई, सुदिन साधन चले बजाई। जहाँ तहाँ परी अनेक लड़ाई, जीते सकल भूप भर आई। सप्तदीप भुजबल बस कीने, ले दंड छाड़ नृप दीने। सकल अवन मंडल तेहि काला, एक प्रताप भानु महिपाला। राजा का हित करने वाला और शुक्राचार्य के समान बुद्धिमान धर्मरुचि नामक उसका मंत्री था। इस प्रकार बुद्धिमान मंत्री और बलवान तथा वीर भाई के साथ ही स्वयं राजा भी बड़ा प्रतापी और रणधीर था। साथ में अपार चतुरंगणी सेना थी, जिसमें असंख्य योद्धा थे, जो सबके सब रण में जूझ मरने वाले थे। अपनी सेना को देखकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ और घमाघम नगाड़े बजने लगे। दिग्विजय के लिए सेना सजाकर वह राजा शुभ दिन साधकर और डंका बजाकर चला। जहां तहां बहुत सी लड़ाइयां हुई, उसने सब राजाओं को बलपूर्वक जीत लिया। अपनी भुजाओं के बल से उसने 7 द्वीपों भूमि खंडों को वश में कर लिया और राजाओं से दंड लेकर उन्हें छोड़ दिया। संपूर्ण पृथ्वी मंडल का उस समय प्रताप भानु ही एकमात्र चक्रवर्ती राजा था। स्वबस विश्व कर बाहुबल, निजपुर कीन प्रवेशु। अरथ धर्म कामाद सुख, से वही समय नरेश। सियावर रामचंद्र की जय। संसार भर को अपनी भुजाओं के बल से वश में करके राजा ने अपने नगर में प्रवेश किया। राजा अर्थ धर्म और काम आदि के सुखों का समय अनुसार सेवन करता था। भूप प्रताप भानु बल पाई, काम धैनु भय भूमि सुहाई। सब दुख बजरत बरजित प्रजा सुखारी, धर्मशील सुंदर नर नारी। राजा प्रताप भानु का बल पाकर भूमि सुंदर कामधेनु हो गई। उनके राज्य में प्रजा सब दुखों से रहित और सुखी थी और सभी स्त्री पुरुष सुंदर और धर्मात्मा थे। सचिव धर्म रुचि हरि पद प्रीति, नृप हित हेतु सुखब नित नीति। गुरु सुरु संत पितर महि देवा, करई सदा नृप सबके सेवा। भूप धर्म जे वेद बखाने, सकल करई सादर सुख माने। दिन प्रीत देहि विविध विधि दाना, सुनहि शास्त्र वर वेद पुराना। नाना बापी कूप तणागा, सुमन बाटिका सुंदर बागा। विप्र भवन सुर भवन सुहाए, सब तीरथन विचित्र बनाए। धर्मरुचि मंत्री का श्री हरि के चरणों में प्रेम था। वह राजा के हित के लिए सदा उसको नीति सिखाया करता था। राजा गुरु देवता संत पितर और ब्राह्मण इन सब की सदा सेवा करता रहता था। वेदों में राजाओं के जो धर्म बताए गए हैं, राजा सदा आदर पूर्वक और सुख मानकर उन सब का पालन करता था। प्रतिदिन अनेक प्रकार के दान देता
और उत्तम शास्त्र वेद और पुराण सुनता था। उसने बहुत सी बावलियां, कुएं, तालाब, फुलवाड़ियां, बगीचे, ब्राह्मणों के लिए घर और देवताओं के सुंदर विचित्र मंदिर सब तीर्थों में बनवाए। जहाँ लगे कहे पुराण श्रुत, एक एक सब जाग, 12 सहस्त्र सहस्त्र नृप किए सहित अनुराग, सियावर रामचंद्र की जय। वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं, राजा ने एक एक करके उन सब यज्ञों को प्रेम रहित हजार बार किया। हृदय न कछु फल अनुसंधाना, भूप विवेकी परम सुजाना, करे जे धर्म कर्म मम मन बानी, वासुदेव अर्पित नृप ज्ञानी। चढ़ बर बाज बार एक राजा, मृग्या कर सब साज समाजा, विंध्याचल गंभीर बन गयऊ, मृग पुनीत बहुमारत भयऊ, फिरत विपिन नृप दीक बराहु, जनु बन दुरेउ शशि ही ग्रसराहु, बड़ विधु नहीं समात मुख माही, मनहु क्रोध बश उगलत नाही, कौल कराल दसन छवि गाई, तनु विशाल पीवर अधिकाई, घुर घुरात है आरो पाए, चकत बिलोकन कान उठाए। राजा के हृदय में किसी फल की टोह कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म, मन और वाणी से कुछ भी धर्म करता था, सब भगवान वासुदेव के अर्पित करके जाता था। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में गया और वहां उसने बहुत से उत्तम उत्तम हिरण मारे। राजा ने वन में फिरते हुए एक सूअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था मानो चंद्रमा को ग्रस कर राहु वन में आ छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समाता नहीं है और मानो क्रोधवश वह भी उसे उगलता नहीं है। यह तो सूअर के भयानक दांतों की शोभा कही गई। इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह घुरघुराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। नील महीधर शिखर सम देख विशाल बराहु, चपर चले उहाय सुटक नृप हाँ के न होई निवाहु, सियावर रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम, जय जय हनुमान मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहुष दशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद संहारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, बोलो सियावर रामचंद्र की जय।